नमस्कार है दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सबका मेरे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम समझेंगे और सीखेंगे कि जो जो आपको इंजन दिख रहा है तो इसके जो मेन पार्ट्स हैं, जो मेन कंपोनेंट्स हैं, उनके नाम क्या होते हैं और उनका काम क्या होता है। दोस्तों, काफ़ी सारे मैंने ड्राइवर और गाड़ी के मालिक देखे हैं जिससे मतलब उनको इस बेसिक सी नॉलेज नहीं होती। तो सर, ये नॉलेज होना बहुत ही ज़रूरी है, आपको पता होना चाहिए ताकि कल को आप कभी भी गाड़ी रिपेयर करवाने जाएं तो आपकी गाड़ी में कौन सा पार्ट रिपेयर किया गया है, उसका क्या नाम है, क्या फंक्शन है। तो इतनी सी नॉलेज हमें होना